गाइस, आप सब कैसे हो? हम अभी सपानाला वाटरफॉल में घूमने के लिए आए हैं। मैं और मेरे और दो फ्रेंड हैं। और बहुत गर्मी है अभी। गर्मी में अभी हम कहाँ निकल गए वाटरफॉल ढूंढते ढूंढते। मालूम नहीं कहाँ पर है वाटरफॉल। ढूंढ रहा हूँ। लोकेशन देख के जाना पड़ेगा। हमको तो मालूम नहीं। ये सब पीछे से बता रहे रास्ता किस तरफ। अरे लोकेशन देखो यार। अभी तो जा रहे हैं हम ना। जहाँ पर ही जाते हैं ना, शाह बागान तो मिलता ही है यार। गर्मी था ना, हम कल ही प्लान बना लिया था वो वाटरफॉल घूमने के लिए जाने के लिए। इंस्टाग्राम में हमने देखा था इस जगह को, लेकिन गया नहीं था। आज आ रहा हूँ, गया हूँ, आया हूँ। मिलता है कि कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं? नहीं, लगा को ढूंढ के चलते रहते हैं अभी। और कितना दूर है? शायद ज़्यादा दूर नहीं होगा, शायद जाना ही पड़ेगा अभी। चलो चलते रहते हैं अभी। थोड़ी दूर है, थोड़ा रास्ता। इधर देखो, पहाड़ ही पहाड़। खेत की सीजन है, खेती का। धान मारो गोली। मालूम नहीं मुझे। स्लो जाना पड़ेगा अभी थोड़ा। इन सबका शायद पेट्रोल खत्म हो गया। अरे हमरे खुद के पास पेट्रोल नहीं है, क्या करे? चलो चलो चलो, मारो गोली। कुछ भी हम तो यार जाएंगे। वाह भाई, लोकेशन देखो इन सब का यार, कितना अच्छा है। और मज़ा आ रहा है यार इधर आके। चलते रहते हैं अभी। कितना दूर है? शायद लोकल पहाड़, लोकल पहाड़। चलो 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 चलो। ये सीमेंट फैक्ट्री देखो यार, पहाड़ देखो, बाली का। अभी पहुंचने वाले। सीमेंट फैक्ट्री है शायद। दुकान है शायद आगे। है। हेलो गाइस, हम अभी तो पहुंचते वाले हैं। यहाँ तक पहुंच गए अभी। यार गांव इलाका है ना यार। रास्ते में यार गाय भैंस तो मिलेगी यार। थोड़ा ये है यार, ये सुसाइड करने का मन हो रहा है इसका। शायद ब्रेकअप हो गया शायद इस बकरी का। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। अरे यार, बाकी भैंस की टांग। ये सब देखो यार, ये सब देखो यार। अबे यार, ये सब देखो यार, कितना अच्छा है लोकेशन यार। इधर शायद बारिश हुई थी यार। हाँ हाँ यार, लोग देखो यार, कितना अच्छा है यार लोग। हाँ, आगे यहाँ पर फोटो खींचना पड़ेगा। इधर शायद बारिश हुई थी यार। चलो, तूफान बनते है यार। कितना अच्छा यार इलाका है यार। यार मैं तो यार पागल हो गया यार। अरे कहना क्या चाहते हो? गाइस, हम अभी वाटरफॉल में पहुंच चुके हैं। ये देखो यार, नदी साइड में कैसा नदी बह रहा है। अभी हम पहुंचने वाले हैं। आ जाओ, इधर आओ। कैमरा मैन है यहाँ पर आने में। गाइस, हम लोग अभी यहाँ पे पहुंच गए हैं। बीच में वाटर क्रॉसिंग का इसलिए वीडियो नहीं बना पाए अभी तक। तो हम यहाँ पे पहुंचे हैं और थोड़ा आगे जाना पड़ेगा। उसके बाद वाटरफॉल। गाइस आ जाओ, वो देखो चिमकंडी आगे पहुंच गया। आ जाओ, आ जाओ। यारा तेरे सदके इश्क सिखा, मैं तो आई जग तज के। इश्क सिखा, मैं तो यारा तेरे सदके इश्क सिखा, मैं तो आई जग तज के। इश्क सिखा, परवाह मेरी मुझे क्या इस दुनिया की। जग तुझ पे लगाए पाबंदी, मैं हुई नहीं इस दुनिया की।
Wala akong video ka rin sa mga. भाई वाटर कॉफी है अभी वाटर चलो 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 दिल की तख्ती पर हूँ लिखती इश्का इश्का बात नदी है, नदी देखो भाई, नदी दिखाओ। पूरा इधर भी एक नदी है। अभी हमको इधर नहीं जाना पड़ेगा, हमको इधर जाना पड़ेगा। अच्छा, बहुत दूर है। मुझे तो मालूम नहीं। अभी वाटरफॉल में मिलेंगे भाई। ओके। ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਲਵ ਕਰਦਾ ਬੇਮਤਲਬ ਕਰਦਾ ਬਾਹੋਂ में आ सोनिए बस आज रात के लिए साडी तां देसी है अदा साडे ते हो जानी फिदा बाहों में आ सोनिए बस आज रात के लिए सुबह होने ना दे साथ खोने ना दे एक दूसरे को हम सोने ना दे तू मेरा हीरो तू मेरा हीरो सुबह होने ना दे साथ होने ना दे एक दूसरे को हम सोने ना दे मैं तेरा हीरो हाँ हीरो हाँ हीरो मैं तेरा हीरो वाटरफॉल में पहुंच गए हैं। आ जाओ, आ जाओ, ज़्यादा दूर नहीं है। पहुंच गए वाटरफॉल में। ध्यान देना भाई, ध्यान देना। पहुंच गए। ਮੈਨੂੰ ਤੂੰ ਹੌਟ ਲੱਗਦੀ कौन है ਲੱਖਾਂ ਦਾ ਨੋਟ ਲੱਗਦੀ तक पहुंच गए हैं। मौका मिला है अभी होगा ना फिर ये कभी ਸਾਨੂੰ ਤੂੰ ਟੱਚ ਕਰ ਲੈ ਮੌਕਾ ਤੂੰ ਮੱਝ ਕਰ ਲੈ ਬਾਹੋਂ में आ सोनिए ओए ऊपर से हां बस आज रात के लिए सुबह होने ना दे साथ खोने ना दे एक दूसरे को हम सोने ना दे तू मेरा हीरो तू मेरा हीरो सुबह होने ना दे साथ होने ना दे एक दूसरे को हम सोने ना दे तू मेरा हीरो हो गया, हम पहुंच गए। अभी थोड़ा आगे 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 साइड है।